अस्सलाम वालेकुम। परफेक्ट से कबाब के साथ जो चपली कबाब हैं उनकी रेसिपी के साथ मैं आई हूँ और बहुत ही मज़े की रेसिपी है। तो चले रेसिपी की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मैंने कीमा ले लिया है। इसमें मैंने हरी मिर्च डाल के तो इसे मैंने चॉपर में डाल के अगेन मैंने इसे चॉप कर लिया था। तो बाज़ार से ये कीमा था तो मैंने एक दफ़ा दोबारा चॉपर में डाल के इसे मैंने चॉप कर लिया था। और ये एक बड़े साइज़ का टमाटर है जिसे मैंने बारीक काट के तो इसे भी मैंने इसमें बीज निकाल के इसमें मैंने ऐड कर लिया। और एक ही बड़े साइज़ का प्याज है, इसे मैंने चॉप करके तो इसे मैंने अच्छे से पानी निकाल के तो वो भी इसमें मैंने कीमे में ऐड कर दिया। चपली कबाब में प्याज जौन सा है, टमाटर भी आप एक दफ़ा अच्छे से पानी निकाल दीजिएगा। तो प्याज जौन से हैं उसे भी मैंने पानी निकाल दिया था। फिर ये अच्छे से कबाब बनेंगे और बिल्कुल भी ये टूटेंगे नहीं। ये जो मोटे पीसीस हैं ये आप निकाल दीजिएगा, इससे कबाब टूट जाते हैं, ये आप देख सकते हैं। तो इसमें जो स्पाइसेस जाएंगे वो स्पाइसेस में सबसे पहले जाएगा जी गार्लिक पाउडर है, ये 1 टेबल स्पून है। और जिंजर पाउडर है, ये भी 1 टेबल स्पून है। इसकी मैं क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन में भी बता दूंगी। और जिंजर गार्लिक पाउडर आप चाहें तो फ्रेश पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो इसके अलावा जो स्पाइसेस जाएंगे उसमें मैंने चाट मसाला भी इसमें ऐड किया है। और ये सूखा धनिया है, ये भी 1 टेबल स्पून है। ये थोड़ा मोटा मोटा सा मैंने पीसा हुआ है। और जी ये ड्राई रोस्ट ज़ीरा है जो मैंने पीसा था वो है। काली मिर्च है और ये भी 1 टेबल स्पून इनकी क्वांटिटी है दोनों की। ज़ीरा मसाला, ज़ीरा पिसा हुआ भी और काली मिर्च भी 1-1 टेबल स्पून है। और गरम मसाला है, ये भी 1 टेबल स्पून है। और ये जी बेसन है, ये मैंने बिल्कुल रोस्ट नहीं किया, इसे मैंने वैसे ही इसमें ऐड कर दिया है। ये भी 2 टेबल स्पून मैंने इसमें ऐड किए हैं। और सोल्ट है, ये मैंने 1/2 टेबल स्पून इसमें डाला है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसमें मैंने 1 अंडा भी तोड़ के डाल दिया है, इससे ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी किस्म के बनेंगे। तो अब आपने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छा, मिक्स करने का भी एक तरीका होता है चपली कबाब को। आप देख सकते हैं कि मैंने इसे कैसे मिक्स किया है। जैसे हम आटा गूंदते हैं वैसे आपने इसे गूंदना है। और जो इसके स्पाइसेस हैं, जो इसके मसाले हैं वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएंगे। तो इसे अच्छे से आपने आटे की तरह गूंद के तो परफेक्ट से ये जब मिक्स हो जाएंगे, इससे तकरीबन आपने हाफ घंटे के लिए 20 से 30 मिनट के लिए तकरीबन आपने इसे रेस्ट देना है। फिर आपने इसे कबाब की शेप बनाना है। आपने ज़्यादा पार्ट लेना है और आपने ये मैंने स्टील का तवा लिया है तो उसमें आपने ऑयल गरम करके तो आपने इसे डाल देना है। आप देख सकते हैं, आप छोटा बड़ा साइज़ कोई भी ले सकते हैं। चपली कबाब आपको पता है इसका साइज़ ज़रा बड़ा ही होता है और माशाल्लाह से बहुत ही परफेक्ट से बने थे। आप चाहें तो नान के साथ खाएं, चाहें तो आप घर पे रोटी, लेकिन ये नान के साथ बहुत ही मज़े के लगते हैं। साथ हो रायता, साथ हो जी कबाब। तो आपको मेरी ये छोटी सी रेसिपी कैसी लगी मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और जिन्होंने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक, मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और मुझे इजाज़त दें, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए ओके जी, अल्लाह हाफिज़।